शायद आपको यकीन ही नहीं होगा, ये कई दिनों से भूखा लड़का जंगल में भोजन की तलाश में इधर उधर भटकने के बाद इसे एक कोल्ड ड्रिंक मिलता है और फिर इस कोल्ड ड्रिंक को ये लड़का खोलकर पी जाता है। जिसके बाद ये लड़का खाली कोल्ड ड्रिंक को ऊपर से काटकर उसमें कार्डबोर्ड को रोल करके इस कोल्ड ड्रिंक के अंदर डाल देता है। फिर उसके बाद उसमें आग जलाने वाला ऑयल को भी डाल देता है। और अब आगे इसके साथ कुछ ऐसा होता है, लेकिन उसे देखने से पहले छोटे छोटे कपड़े पहनकर डांस कर रही उन लड़कियों को तो खूब लाइक करते हो जिन्हें तुम जानते भी नहीं। आज देखते हैं पुराने गंदे कपड़े रोज सुबह पहनकर इतनी धूप में काम कर रहे उस पापा के लिए कौन कौन लाइक करता है। कोई घमंडी ही होगा जो उस पापा के लिए लाइक नहीं करेगा। तो दोस्तों, लास्ट में ये लड़का इसमें लाइटर से आग जलाकर उसमें भोजन को पकाकर मजे से खाता है।